Yes. So y value and x value are given to you, so you will find the value of k. Then you will put substitute the value of k and x in this equation. So from this equation you will get the value of y. Find an equation connecting x and y. So you will only put the value of k in this equation, so that's this equation will be the answer of this part. Calculate the value of x when y is equal to 8. So काफी easy है. Question number 2. If y is inversely proportion to x square root and y is equal to 6 and x is equal to 9, find the value of y when x is equal to 25. ये भी काफी easy है. Given that y is inversely proportion to this, copy and complete the table. तो ये भी काफी easy है. Okay. Now let's move on. Practice now 14. Read this question. The force F newtons between two particles is inversely proportional to the square of the distance d meters between them. When the particles are 2 meters apart, the force between them is 10 N. Find part 1, the force between the particles when they are 5 meters apart. So what do you think kya karna hoga yahan pe? You have to do F, no wait, yeah, F equals to K over D. Okay, F is equal to K over D. Then? Then you have to substitute the values. F is equals to 10 and D is equals to 2. I mean, yeah, 2. Good. So, your F will be inversely proportion to D? No. Yeah. Yes. It is square of the D. Oh. So if D is equal to 2, okay, so your F will be equal to? So your F is 10 when D is equal to 2. Okay, the force between the particles when they are 5 meter apart. So you will substitute the value of D in this equation, so you will get the first part answer. The distance between the particle when the force between them is 25, so you substitute the value of 25 force in this equation, so you will get the D value. Okay. Okay, 1D exercise. First question, if x is inversely proportional to y cube and x is equal to 50 when y is equal to 2, find the value of x. Ye bhi kafi easy hai. Hopefully you will solve this question. Okay. Question number 2, if z is inversely proportional to w square root and z is equal to 9 when w is equal to 9, find an equation connecting w and z. Okay, find the value of z when w is equal to 16. So hopefully you will do this question as well. Okay, काफी easy है. Simple, आपने values को substitute करने और इसी method को repeat करने जो हम पढ़ चुके हैं. Okay, intermediate level questions. Question number 1, read this question. Sorry, question number 3. For each of the following equations,
state the two variables which are inversely proportional to each other and explain your ओके सो फर्स्ट पार्ट का क्या आंसर होगा? Y is inversely proportional to x square. ओके व्हाट अबाउट पार्ट बी? अच्छा भाई इन ब्रैकेट यू में आपने यही लिखना है कि थ्री विल बी द कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी। व्हाट अबाउट पार्ट बी? Y is inversely proportional to square root of x and the constant is 1. Part C. C is y square is inversely proportional to is inversely m minus 1 and the constant is 7 and then Q is inversely proportional to E plus 1 square and the constant is 4. Good. If z is inversely proportional to cube root of x, so this you will write it like this: z is inversely proportional to the cube root of x. Okay. And z is equal to 5 when x is equal to 64. So this will be like your z will be equal to k divided by x cube root. So when z is equal to 5, then x will be equal to 64. So this will be equal to 5, and this will be equal to 64 cube root. Okay, ऐसा कोई नंबर है? इज देयर एनी नंबर जिसका आप क्यूब ले लो दैट्स विल बी इक्वल टू 64? Four. यस। सो कैन आई राइट इट लाइक दिस? 4 क्यूब इंस्टेड ऑफ 64 आई विल राइट 4 क्यूब टू द पावर ऑफ 1 डिवाइड बाई 3। सो 5 विल बी इक्वल टू के। व्हाट अबाउट दिस? इसको सिंप्लीफाई कर लो। सो इससे क्या आ जाएगा? Four. या 4 विल कम ओवर हियर बिकॉज दिस 3 विल कैंसल आउट बाई दिस 3। सो योर के वैल्यू विल बी इक्वल टू क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। सो 5 टाइम्स 4 इज 20। सो नाउ दिस विल बी योर इक्वेशन। जेड इज इक्वल टू 20 डिवाइड बाय एक्स टू द पावर ऑफ 1 डिवाइड बाय 3। ओके सो आफ्टर दिस यू विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ एक्स इन दिस इक्वेशन। सो यू विल गेट द वैल्यू ऑफ जेड। अच्छा ऐसा कोई नंबर इज है एनी नंबर जिसका आप क्यूब ले लो यू विल गेट 216? I think 6. ओके 6 टाइम्स 6 इज 36। 36 टाइम्स 6 विल बी इक्वल टू यस 216। सो 6 क्यूब टू द पावर ऑफ 1 डिवाइड बाई 3। So your z will be equal to 20 divided by 6. That will be the final answer if you want to simplify this. So 10 divided by 3 will be the final answer. Or 3.333 will be the final answer. Okay, question number 5. अच्छा रानिया मेथड वही होगा जो हम लास्ट क्लासेस में हम पढ़ चुके हैं, बट जो इक्वेशन होगा द सिंप्लीफिकेशंस होंगे वो थोड़े से कम्प्लेक्स होते जाएंगे। ओके लाइक इफ क्यू स्क्वेयर इज इनवर्सली प्रोपोर्शन टू क्यू प्लस 3 एंड क्यू पी प्लस 3 सॉरी एंड क्यू इज इक्वल टू 5 व्हेन पी इज इक्वल टू 2। फाइंड द वैल्यू ऑफ क्यू व्हेन पी इज इक्वल टू 17। सो इन्होंने क्या किया है, मेथड वही सेम है बट यहाँ पे इन्होंने इस इक्वेशन को थोड़ा सा कम्प्लेक्स कर लिए। क्यू स्क्वेयर इज इनवर्सली प्रोपोर्शन टू 1 डिवाइड बाई पी प्लस 3। सो क्यू स्क्वेयर विल बी गो टू के डिवाइड बाई पी प्लस 3। सो यू शुड बी वेरी केयरफुल इन सिंप्लीफाइंग ऑल दीज टाइप ऑफ इक्वेशंस।
ओके लाइक क्यों को जब आप 5 पुट कर लो, सो 5 स्क्वायर विल बी इक्वल टू 25 एंड दिस विल बी इक्वल टू 5, 2 प्लस 3 विल बी इक्वल टू 5. ओके सो फ्रॉम दिस यू विल गेट के वैल्यू विच विल बी इक्वल टू 125. ओके देन यू विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ 17 इन दिस इक्वेशन, सो यू विल गेट द क्यू वैल्यू. अच्छा यहाँ पे आपने क्या करना है, इफ़ यू स्क्वेयर रूट स्क्वेयर को ख़त्म करने के लिए क्या करना होगा? You have to times it by half. Yeah, you will take time it by half, or you can say that you will take square root both side. So this square will cancel out by this square root, and the square root of this number will be equal to the value of 2. Okay. अच्छा ये भी इजी है. ओके स्टेटमेंट उन्होंने दी है टी इज इनवर्सिव प्रोपोर्शन टू एस क्यूब, कॉपी एंड कंप्लीट द टेबल. सो फ्रॉम दिस यू विल गेट द वैल्यू ऑफ के, देन यू विल कंप्लीट द टेबल. ओके इजी है. क्वेश्चन नंबर ओके क्वेश्चन नंबर 8 को सॉल्व कर लो. For a fixed volume, the height 8 centimeters of a cone is inversely proportional to the square of the base radius r centimeters. Cone A has a base radius of 6 centimeters and a height of 5 centimeters. The base radius of cone C is 3 centimeters and the height of cone C is 1.25 centimeters. If all the cones have the same volume, find part 1, the height of cone B. ओके सो व्हाट डू यू थिंक क्या करना होगा यहाँ पे? यू हैव टू फर्स्ट फाइंड द वॉल्यूम ऑफ द अदर वैल्यूज एंड देन फाइंड फॉर कोन बी. या इट इज गिवन टू अस दैट एच इज इनवर्सली प्रोपोर्शन टू द स्क्वायर ऑफ द बेस. बेस रेडियस ओके कोन ए हैज ए बेस रेडियस इतना एंड हाइट इज इतना. सो कौन ए का हाइट भी गिवन है, बेस रेडियस भी गिवन है, सो यू विल फाइंड द वैल्यू ऑफ के ऑफ कौन ए. सही है. सो इससे आपके पास के की वैल्यू फॉर कौन ए आ जाएगा. द बेस रेडियस ऑफ कौन बी इज 3 सेंटीमीटर एंड हाइट ऑफ कौन सी इज 1.25 सेंटीमीटर. इफ ऑल द कौन हैव द सेम वॉल्यूम, सो इफ ऑल द कौन हैव द सेम वॉल्यूम मीन्स the value of k will remain constant. Okay so it means k your height of cone a time base square of cone a, that will be equal to height of cone b time base square of cone b will be equal to height of cone c times base square of cone c will be equal to each other. Okay, so the base radius of cone B is etna. So base radius of cone B is given to you. And the base radius of cone B is etna. Height of cone C is etna. Height of cone C is also given to you. If all the cone, find the height of cone B. Okay, so this, ye value aapke paas hain. Okay, you got this value from this equation. Okay, like height is 6, cone A has a base radius 6 centimeter and height is 5 centimeter. So height is 5 centimeter and base radius is 6 centimeter. So 6 square le lo, so that will be good 36. HB you need to find the height of cone B, and height base radius of cone B is 3 centimeter, that is given to you. So 3 square will be equal to 9. So height of cone B will be equal to 5 times 36 divided by 9, so you will get this value. इसी तरह आप कौन सी द बेस रेडियस ऑफ कौन सी, सो बेस रेडियस ऑफ कौन सी भी आप फाइंड कर सकती हो, एंड दिस हाइट ऑफ कौन सी इज गिवन टू यू दैट इज 1.25. तो वो वैल्यू यहाँ पे पुट कर लो. ओके और ये वैल्यू आप यहाँ पे 5 टाइम्स 36 आ जाएगा. Like this will be equal to height of cone A
ओके दिस वैल्यू एंड दिस वैल्यू, दिस विल बी 5 times 36 हो जाएगा। हाइट इज 1.25 एंड बेस सी स्क्वायर यू विल नीड टू फाइंड दिस। सो इसको सिंप्लीफाई कर लो, फिर स्क्वायर रूट ले लो, सो यू विल गेट दी बेस रेडियस ऑफ कौन सी। अच्छा एडवांस लेवल क्वेश्चन किए हैं टीचर ने कि नहीं? नहीं। ओके अच्छा इसके बाद हमारे पास समरी है, तो ये वही लाइक ग्राफ मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था। डायरेक्टली प्रोपोर्शन मींस कि आपका ग्राफ स्ट्रेट लाइन आएगा। अगर आपको ये स्टेटमेंट नहीं दिया, लाइक इफ दिस स्टेटमेंट इज नॉट गिवन टू यू, ओके देन एंड ओनली ग्राफ इज गिवन टू यू, तो ग्राफ से भी आप यू कैन फाइंड द रिलेशन बिटवीन टू वेरिएबल्स फ्रॉम ग्राफ। लाइक इफ दिस इज स्ट्रेट लाइन, सो यू कैन से दैट योर वाई इज इनवर्स, योर वाई इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू एक्स। ओके अच्छा यहाँ पे देख लो इनवर्सली प्रोपोर्शन का ग्राफ किस तरह होगा। इनवर्सली प्रोपोर्शन में हमने क्या पढ़ा था? वी डिस्कस दिस दैट योर वाई इज इनवर्सली प्रोपोर्शन टू एक्स। इट मीन्स दैट इफ यू इंक्रीज द वैल्यू ऑफ वाई देन द वैल्यू ऑफ एक्स विल गेट डिक्रीज। ओके सो दिस इज द इनवर्स प्रोपोर्शन। सो यहाँ पे देख लो आई एम गोइंग टू इंक्रीज द वैल्यू ऑफ एक्स। सो इफ यू इंक्रीज द वैल्यू ऑफ एक्स, ओके इफ यू इंक्रीज द वैल्यू ऑफ एक्स, तो वाई की वैल्यू क्या होनी चाहिए इन इनवर्स प्रोपोर्शन? द वाई वैल्यू विल गेट डिक्रीज। ओके सो यहाँ पे देख लो इस ग्राफ में इफ यू इंक्रीज द वैल्यू ऑफ एक्स देन द वाई वैल्यू विल गेट डिक्रीज। ओके यहाँ पे एक्स देख लो, एक्स विल बी टू 1, यहाँ पे 2 होगा, यहाँ पे 3 होगा। इसके रिस्पेक्टिवली आप y की वैल्यू देख लो, तो y यहाँ पे 5 होगा, फिर यहाँ पे y देख लो, यहाँ पे 3 होगा, फिर यहाँ पे y देख लो, यहाँ पे 1 होगा। ओके सो इफ यू आर गोइंग, इफ यू इंक्रीज द वैल्यू ऑफ x देन द y वैल्यू विल गेट डिक्रीज। तो इनवर्स प्रोपोर्शन का ग्राफ जो बनेगा वो इस तरह बनेगा। ओके इस तरह या इस तरह बनेगा इन द नेगेटिव एक्सिस। अच्छा इफ दिस इज, इफ दिस स्टेटमेंट इज गिवन टू यू दैट वाई इज, इफ यू वांट टू ड्रॉ द ग्राफ ऑफ वाई एंड एक्स, तो इसका ग्राफ किस तरह बनेगा? उसी तरह बनेगा जो हमने डिस्कस किए हैं कि इस तरह बनेगा। ओके बट इफ यू वांट टू ड्रॉ द ग्राफ ऑफ वाई इंटू 1 डिवाइड बाई एक्स, यहाँ पे देख लो तो y into 1 divided by x का रिलेशन क्या है? दैट इज डायरेक्ट रिलेशन। ओके इसको एक बॉक्स में बंद कर लो, तो यहाँ पे देख लो तो y इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू 1 divided by x। ओके बट y इज इनवर्सली प्रोपोर्शन टू x, ओनली x। सो y इज इनवर्सली प्रोपोर्शन टू x, y इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू 1 divided by x। ओके सो y into 1 divided by x का जो रिलेशन है दैट इज डायरेक्ट रिलेशन, और इसका जो ग्राफ बनेगा दैट्स विल बी स्ट्रेट लाइन पासिंग ओरिजिन। ओके ये समझ आ गया आपको कि नहीं?